आंखें नीचे, पैर ऐसी मुद्रा में बैठे जिसमें आपका तन और मन हिले नहीं। मेरे आसपास के वातावरण में शांति है। मेरे आसपास कोई नहीं है। शारीरिक रूप से मैं निर्बंधन हूं अभी। घर के काम, जवाबदारियां, आशाएं, एक्सपेक्टेशन, सबको एक तरफ करके ये समय मेरे लिए है। मेरा समय आज तक जिंदगी में मैंने सबके लिए सोचा, शायद आधी से ज्यादा जिंदगी लोग क्या सोचेंगे, उन्हें क्या चाहिए, समाज में कैसे रहना है, सोसाइटी मुझे एक्सेप्ट करेगी कि नहीं, इसी में तो जिया। और खुद को कॉम्प्रोमाइज किया। खुद की वैल्यू को कभी समझने की कोशिश ही नहीं की। ज्ञान हुआ है कि ये सब कुछ मेरे आसपास जो घूमता है, जिससे मैं घिरी हुई हूं, सब कुछ बाहर है। लेकिन मैं एक ही हूं जो इस शरीर के भीतर हूं। मैं वो नहीं हूं जो वो लोग मुझे देखते हैं। मैं वो नहीं हूं जो लोग मुझसे चाहते हैं। मैं वो हूं जो मैं जानती हूं, खुद को जानती हूं। मैं एक अमर आत्मा हूं, एक लाइट, एक दिया, एनर्जी, ज्योति, जिंदगी। नाम तो बहुत है, रूप भी बहुत है, लेकिन वास्तविकता, सत्यता क्या है? क्योंकि स्थिरता सत्यता में है।
स्थिरता सत्यता मेरे भीतर है। मैं आत्मा हूं, मैं सत्य हूं, मैं अपने भीतर का प्रकाश लाइट हूं। मेरे जीवन की मैं ज्योत हूं। मेरे कल की आशा का मैं दीपक हूं। मैंने आज अपने से जुड़ना सीखा। अपने साथ जिंदगी जीना सीखा है। अपने अस्तित्व का एहसास जाना है। मैं बहुत सुंदर हूं। आई एम सो सो ब्यूटिफुल। And my beauty is my purity, my authenticity, my truthfulness, my honesty. And I am honest to myself. That I need to be with myself. For myself, let me be what I am. I am living being of light. My light is flickering like a star. Ek sitare ki tarah main timtima rahi hoon. Apne swaroop ko sitare ke swaroop mein anubhav karo. इस अनुभव से अपने शरीर में उसका प्रभाव अनुभव करो। साइलेंस। Why I am a flickering light? I am seeking a brighter light within myself. So I sit
here. With my mind and intellect beyond the universe and its limits. मैं इस भौतिक सीमा के पार देख रही हूँ। जहाँ मैं संपूर्ण बंधनों से मुक्त हूँ। एक बेहद की अनलिमिटेडनेस, देयर इज नो लिमिट्स। एंड आई फील लाइक आई एम ओनर ऑफ दिस स्पेस। संपूर्ण अस्तित्व की मालिक मैं टिमटिमाती आत्मा। दिस वास्टनेस विद इन मी आई एम ओपनिंग अप। Beyond everything, and there I see a stagnant, powerful light. एक स्थिर प्रकाश का स्रोत जिसकी चमक मेरी टिमटिमाती चमक को बढ़ाती जा रही है। एंड आई एम गेटिंग ब्राइटर एंड ब्राइटर। My light is getting into the state of stability. Totally stable. Beyond everything. In this vast universe, I am connected with this light. Supreme light. My inner light is getting brighter and brighter. मेरी आंतरिक शक्ति बढ़ती जा रही है। मेरी
and absorb all this power here. I'm just soaking myself into this vastness. Brightness. Stillness. Stability. Peace. Power. Satisfaction. Joy. Strength. Everything is emerging from me like a lava. I be in this experience here. And absorbing this power of peace and truth. Deep silence. आज का हमारा सेशन है जो आपकी बातें मैंने सुनी उसके ऊपर से कि हमारा कनेक्शन टूट जाता है, राइट? साधना देसाई जी आपने नहीं सुनाया, राइट? Yeah, I was raising my hand. That's okay. So I first of all, Om Shanti, and thank you for all your time and teaching. I had done like the listen to the YouTube videos of Sister Shivani and like the Healer Within and Dr. Girish Patel's life skills and things like that, but I really couldn't grasp the whole concept of the time chakra and the god goddesses. And I always used to try to logically think, you know, like all the symbols of our Hinduism and things like that. So this gave me a lot of more clarity, although I couldn't attend all the Sunday classes because I had other commitment, but I made sure that I reviewed the recordings, except for the last one that just came at the very last time. So I'm reviewing that. So I like that the soul conscious concept, you know, and
I am still not able to do the meditation. As soon as I relax, I fall asleep. So I have that difficulty. But I liked when you said you can do it in the shower or while you are in your daily activities and things like that. So I am going to try in those kind of situation and see if that works for me. So, Om Shanti, now I'm muting you all. I think Vaishali Ben, my friend Urmila che, Urmila. એને એમને કઈ કેવું છે? શી ઇઝ ધેર? ઉર્મિલાબેન બોલો. હા ઉર્મિલાબેન બોલો, અનમ્યુટ કરતી હું મેં આપકો. આપકા અનમ્યુટ નહીં હો રહા હૈ. વેઇટ, લેટ મી સી. ઓકે, I have unmuted everybody. Urmila Ben, aap unmute kar sakte hain apne aap ko? Yeah. Haan bolo. Yeah. Hello. Yeah, kauchu. Yeah, main Urmila bol rahi hu. Los Angeles mein rehti hu. And aapka sab मैं अटेंड किया ना, बहुत अच्छा लगा. मेरे माइंड में बहुत नेगेटिव थॉट्स था तो थोड़ा निकल गया. एंड आई लाइक दिस मेडिटेशन एंड लेक्चर. आई एम रियली हैप्पी एंड आई वांट टू कंटिन्यू. परफेक्ट, थैंक यू सो मच उर्मिला बेन. और अगर आपको कभी भी किसी को भी क्वेश्चन है, अगर आप ग्रुप में है तो आप मुझे पर्सनली कभी भी पूछ के टेक्स्ट करके फोन पर बात कर सकते हैं. आपके कोई भी क्वेश्चन हो, आई विल टॉक टू यू. मैंने टेक्स मैसेज किया है आपको. आई थिंक यू मे बी यू गॉट इट. आपका नंबर आप पहले है ना 415-596-7716 पे टेक्स करना. उस पर मैसेज किया, उस पर मैसेज. और उस ग्रुप में मैं आपको ग्रुप में डालूंगी जो हमारे ये क्लास का ग्रुप है, और उस क्लास के ग्रुप में मेरा नंबर है. ओके ओके ओके. तो हमारा जो मेडिटेशन का फाउंडेशन अगर हमें पक्का करना है, जो आप कहते हैं कि टूटता है जुटता है, टूटता है जुटता है, तो जब टूटता है तो जुटता है, तो वो टूटते और जुटते को जोड़ने के लिए फिर हमें पुरुषार्थ लगता है, राइट? एक होता है रेगुलर फ्लो ऑफ एनर्जी, कॉन्स्टेंट फ्लो ऑफ एनर्जी, और एक होती है ब्रेक की हुई एनर्जी, राइट? राइट, तो वो ब्रेक की हुई और रेगुलर एनर्जी के लिए हमें कुछ नियमों का पालन करना पड़ता है. एग्जाम्पल, कहते हैं ना कि आफ्टर नाउ आफ्टर 35-40 यू हैव टू डू सर्टन एक्सरसाइज, यू हैव टू चेंज योर डाइट, यू हैव टू डू सर्टन डॉक्टर के चेकअप कराने टाइम टू टाइम चाहिए, डेंटल अपॉइंटमेंट होनी चाहिए. तो यहाँ पे अमेरिका में तो बाय डिफॉल्ट साल में दो बार आपको डॉक्टर को देख रेगुलर चेकअप के लिए जाना ही है, ब्लड चेक करना ही है, डेंटिस्ट के पास दो बार जाना ही है. सो इट्स लाइक काइंड ऑफ यू नो यू हैव टू डू इट इफ यू रियली वांट टू बी हेल्दी, राइट? क्योंकि लाइफ जीनी है, लेकिन अगर हेल्थ नहीं है तो फिर आप मेडिटेट भी नहीं कर पाएंगे ना. नींद आएगी, टायर्डनेस होगी, तो फिर मेडिटेट कैसे करेंगे? तो शरीर के साथ आत्मा है, तो शरीर का भी ध्यान रखना आत्मा के लिए इतना ही इम्पोर्टेंट है. तो जैसे हम शरीर के स्थान के लिए प्लानिंग्स करते हैं, हम जंक फूड नहीं खाते हैं. आफ्टर सर्टन एज इट्स नॉट माई चॉइस बट यू हैव टू डू इट, अदरवाइज यू रियली मेस अप योर बॉडी. तो इसी तरह से अगर आध्यात्मिक जीवन जीने का थोड़ा भी इंटरेस्ट है, लाइफ को बेटर बनाने का, अपने आत्मा की जर्नी को एक अलग मेटाफोर में, एक अलग स्टेज पर ले जाने में थोड़ा भी इंटरेस्ट है, तो हमें ये चार जो फाउंडेशन है उनको पक्का करना है. जैसे आप किसी भी कुर्सी पर बैठते हो, या जब कुर्सी, कई लोग व्हील वाली कुर्सी पर बैठते हैं, कोई सिंपल कुर्सी पर बैठते हैं. व्हील वाली कुर्सी में कितने व्हील्स होते हैं साधना बहन? आप व्हील वाली कुर्सी पर बैठे हैं, राइट? नहीं, सिंपल कुर्सी है. तो कितने व्हील होते हैं, कितने कितने लेग्स होते हैं? चार, राइट? और एक आधा कट गया होगा तो थोड़ा भी इम्बैलेंस में होगा तो आप ठीक से बैठ पाएंगे? ऐसे होता है ना,
इम्बैलेंस होता है, ठीक से बैठ नहीं पाते हैं। इसी तरह से आध्यात्मिक नॉलेज के अंदर जो भी ऊपर नीचे होती है, जो आपने सबने शेयर किया, अभी मैं ट्राई कर रही हूँ, अभी मैं ये कर रही हूँ, अभी मैं वो कर रही हूँ, तो जो भी मैं कर रही हूँ उसके, आज की दुनिया में ऐसा नहीं है, जब मेरी जीवन थी तब ऐसा था कि तुम्हें कोई स्टॉप करता है फिजिकली, आज की दुनिया में कोई किसी को फिजिकली ज्यादा स्टॉप करता है वो तो कोई चैलेंज कम होती है, लेकिन मेंटली कौन मुझे स्टॉप करता है, मेरी खुद की वीकनेस, मेरी खुद की वीकनेसेस करती है ना। तो हमारे जो स्क्रू लूज हुए है ना, मतलब सर के नहीं, ओके, जो वीकनेसेस की वजह से हमारी जो आत्मा की शक्तियां में लीकेज आती है उसको अगर हमें फिल इन करना है तो ये चीज चाहिए। तो ये चार खंबे जो है वो आध्यात्मिकता के राजयोग के फाउंडेशन है। ये फाउंडेशन के ऊपर अगर आपने अपनी बिल्डिंग को बनाया है तो आप गिर नहीं सकते, आपका कभी अकल्याण हो नहीं सकता, आपको डिप्रेशन हो नहीं सकता, आपको चिंता की तरह, जैसे लोगों को इतनी टेंशन हो जाती है, हाइपर वो हो जाता है, वो हो नहीं सकता अगर आपके ये चार फाउंडेशन क्लियर है। तो फाउंडेशन के लिए हम अभी एक वन बाय वन डीप में जाते हैं कि सबसे ब्राह्मण, क्योंकि अब हमने देखा है कि हमारे पूरी जर्नी के अंदर जो हमने अपने आप को ऑब्जर्व किया है कि पहले हम जब इस सृष्टि पर आए तो हम, हमारे क्वालिटीज जो थी वो गॉड्स एंड गॉडेसेस की तरह थी, मना सिम प्योर थे, और उसके बाद हम थोड़े थोड़े जैसे कि कपड़े पहनते हैं सुबह, एग्जाम्पल इंडिया में, राइट, भाई साहब का नाम क्या है, सविता बेन भाई साहब का नाम क्या है, भूल गई, भाई का नाम क्या है, संजय। तो संजय भाई आप इंडिया में, अमेरिका में ये नहीं होता इसलिए उनको पूछना रिलेट नहीं होता, लेकिन इंडिया में क्या होता है, आप सुबह सुबह घर से निकलते हैं अच्छे से टाई वाले फ्रिल वाले कपड़े पहन के निकलते हैं, और अगर आपको मार्केट में घूमना है या आप बाहर है, आप एसी एसी गाड़ी में नहीं है, आप बाहर है या चलो घूमने गए आज सारे दिन में, तो आप जब शाम को आते हैं तो कपड़े कैसे होते हैं, स्मेल लेने जैसे होते हैं, हाँ क्या ऐसा होता है, नहीं हो रहा है ना, ऐसा होता है कि कब निकाले कब फेंके, और ये नया फ्रेश शावर करके हम नया कपड़ा पहने, होता है एट द एंड ऑफ द डे, एग्जैक्टली आवर लाइफ लाइक दैट, सुबह टाई पी के, मतलब वो सतयुग में आए टाई भी पहन के एकदम अच्छे से इस्त्री किया हुआ कपड़ा पहन के आए एकदम फ्रेश, बाहर गए फिर धीरे धीरे मैले होते गए मैले होते गए, और एट द एंड ऑफ द डे एट द नाइट You have to take out your old clothes, which you wore whole day long, और गंदे हो गए हैं। तो इसी तरह से ये जिंदगी की जो है 5000 वर्ष की जिंदगी में हमारे कपड़े मैले हो गए हैं, आत्मा मैली हो चुकी है, आत्मा के अंदर डर्ट आ चुका है, तो वो डर्ट को निकालने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पवित्रता का साबुन। कौन सा साबुन, कौन से मार्केट में मिलता है, सिर्फ ब्रह्मा कुमारी के पास ही मिलता है पवित्रता का साबुन। अभी वो साबुन कैसे लगाना है वो सिखाती हूँ मैं आपको, राइट। तो पवित्रता का साबुन माना हमें अगर पवित्र बनना है, अगर हमें नए कपड़े चाहिए, वहां पे तो घर में तो स्त्री की कपड़े की तो इतनी गड्डी होगी शर्ट्स की, लेकिन क्या सतयुग का हमारा गड्डी वाला कपड़ा रेडी है, सतयुग के जो हमारे क्लोथिंग्स हैं वो हमारे लिए रेडी हैं, तो वो रेडी करने के लिए हमें पवित्रता चाहिए। और पवित्रता कैसे धारण करेंगे, तन मन धन और कर्म, ये सब की पवित्रता चाहिए। शरीर की पवित्रता चाहिए तो परमात्मा कहते हैं कि अब जब मैं उसका क्लास लूंगी डिटेल में, लेकिन अभी मैं आपको बता रही हूँ कि ब्रह्मा कुमारी इसमें हम रेकमेंड करते हैं, और ये बिकॉज इट्स अ पार्ट ऑफ अ कोर्स, पाठ्यक्रम का एक हिस्सा है, हम रेकमेंड करते हैं कि आप सेलिबसी फॉलो करें। अभी सेलिबसी क्यों फॉलो करनी है तो उसके बारे में अगर आपको डिटेल में करना है तो एडवांस क्लास में आना। तो वो तन की पवित्रता हो गई। फिर हम जब बाथरूम में जाते हैं तो हम शावर करते हैं,
राइट जैसे मैंने कल भी आपको बताया, सुबह उठ के ब्रश करके पहले अपनी पुरानी एनर्जी को वॉश अवे कर देना है। अगर आप किचन में खाना बनाने जाते हैं तो आपको अच्छे स्वच्छ मन तन के कपड़े पहनकर ही किचन में एंट्री करना है। दूसरी बात कि फिर जो है वो मन की शुद्धता है, तो मन की शुद्धता माना क्या? तो मन की शुद्धता माना कि सारे दिन में मैं मन का कौन सा खोराक खा रही हूं, क्या खा रही हूं, क्या ले रही हूं, किसकी बातें सुन रही हूं, क्या मुख से बोल रही हूं और क्या काम कर रही हूं। अगर इस अवेयरनेस में अगर हमने ढीलापन छोड़ा तो मेडिटेशन एट द एंड ऑफ द डे कहो या सेकेंड डे कहो, मन बुद्धि भारी तो मेडिटेशन नहीं होता है। मन बुद्धि हल्की तभी रहती है जब हम मन वचन और कर्म में पवित्रता लाते हैं। अभी पवित्रता कैसे आती है तो उसी लिए एडवांस कोर्स में हम आपको समझाते हैं कि परमात्मा ने थॉट के लिए क्या गाइडलाइंस दी है, वर्ड्स के लिए क्या गाइडलाइंस दी है, एक्शंस के लिए क्या गाइडलाइंस दी है। मैंने थोड़ा थोड़ा टेस्ट आपको ऑलरेडी दे चुकी हूँ, राइट, पहले कोर्स में कराया था ना कि मन के अंदर कितने प्रकार के संकल्प होते हैं, हम जो सोचते हैं उसका प्रभाव बॉडी 75% पानी की बनी है तो उसके ऊपर उसका प्रभाव पड़ता है, उसके उसके रिएक्शन बॉडी में आते हैं, ये सब समझाया था, राइट। तो वो मन की पवित्रता, शब्दों की पवित्रता, ऐसे शब्द ना बोले जिससे कि हिंसा हो, क्योंकि देवी देवताएं जो है ना वो अहिंसक कहे जाते हैं। अहिंसक माना क्या, हमारे शब्द से किसी की स्थिति ऊपर से नीचे जाए, किसी की आत्मसम्मान को ठेस पहुंचे, वैसे शब्द हमारे, हम देवी देवता और ब्राह्मण बच्चों के नहीं होते। और वो कैसे धीरे धीरे, जैसे आपने कहा ना हमारे में चेंज हम देखते हैं, धीरे धीरे भगवान आपके ऊपर काम करके वो खुद बदल देगा और लोग कहने लगेंगे कि आप तो कितना मीठा बोलने लगे हैं। ये सब करने के लिए बहुत कोई मेहनत नहीं करनी है, जो गाइडलाइंस दी गई है उसको फॉलो करना है। और एक्शन कर्म भी ऐसे हो, जैसे कि कर्म की फिलोसॉफी तो बता दी है कि हम भागीदारी के कौन से कर्मों में हम अपने आप को जकड़ देते हैं, तो वो ना करें। और आपने देखा है ना कि कई लोग, अभी एग्जांपल देखो आप, ये सत्य साई बाबा है या साई बाबा है, शिरडी के साई बाबा है, राइट। अभी शिरडी के साई बाबा कौन थे, मनुष्य थे ना, और अभी उसका मंदिर बनाया है। क्यों मंदिर बनाया है, कि शिरडी के साई बाबा के शब्दों में और हाथों में कुछ दैवी ताकत थी, और वो दैवी ताकत आई कहां से, थे तो मनुष्य, देवता तो थे नहीं वो, है ना, कपड़े भी कोई देवी देवता के तो पहनते नहीं थे, है ना, चिट्टी वाले कपड़े पहनते थे। तो वो दिव्यता की जो उनकी ताकत है वो आत्माओं को अट्रैक्ट की, और इसीलिए उस दिव्यता की मूर्ति को फिर बना के, मंदिर बना के पूजा करना शुरू की। अभी वो तो भगवान नहीं है, वो तो इंसान था ना उस वक्त। आप मेरे साथ ऐसे ही लोग हो गए जिसके साथ वो रहता था, लेकिन उन्होंने उसको मंदिर के अंदर पूजा कर दी, और आज लोग कितनी मान्यता रखते हैं और उनके पास जाते हैं, और उनके जो बोल है, उनके अंदर जो शक्ति है। तो अगर आप भी ये अगर पालन करने लगेंगे ना, आपके बोल में शक्ति 100% आएगी, आप सोचेंगे वो होगा, आपके आशीर्वाद, ये आशीर्वाद क्या है, भगवान मुझे आशीर्वाद दो, तो आशीर्वाद आते कहां से है, जब हर आत्मा के लिए शुभ भावना हो जाती है ना, तो हमारे बोल, हमारी आंखें, हमारे विचार लोगों के लिए आशीर्वाद बन जाते हैं, और वो पवित्रता से आते हैं। और वो पवित्रता धारण करने कैसे है, वो आपको एडवांस कोर्स में सिखाते हैं कि आपके बोल, आपके विचार दूसरों के लिए वरदान बन जाए। आपने कहा उनका कल्याण होना है तो होना ही है, तो इसीलिए तो मूर्तियों के पास जाते हैं, मंदिरों में क्यों जाते हैं, आशीर्वाद लेने। और पत्थर की मूर्ति तो आशीर्वाद नहीं देगी ना, पत्थर की मूर्ति से तो आशीर्वाद नहीं आते हैं, लेकिन हम उस वक्त क्या करते हैं, किसी की डिविनिटी को हम इन्वोक करते हैं, और वो डिविनिटी के साथ संकल्प जब लगता है तो कई लोगों की मंदिर में जाने से मनोकामना पूरी होती है ना, वरना मंदिर में जाते ही नहीं ना, तो वो श्रद्धा बढ़ती जाती है। तो श्रद्धा किसके साथ बढ़ी, वो डिवाइन थॉट प्रोसेस से बनी, और वो डिवाइन थॉट प्रोसेस मेरे से भी निकले,
सिर्फ वो मूर्ति की ही मूर्ति के पास मनोकामना नहीं मांगी, लेकिन मेरे किसी डिविनिटी में, किसी प्योरिटी के थॉट में इतनी ताकत थी, वो रियलिटी बन गई। मैं तो इतनी, हम लोग हम्बल बन जाते हैं कि उसकी जो क्रेडिट है वो मूर्ति को दे देते हैं, लेकिन वो हुआ है पॉसिबल आपकी खुद की पावरफुल शक्ति के संकल्प से, समझा? तो हमारे में इतनी पावर अभी भी है, यूज करना सीखना है। हल तुम्हें डस्टबिन में नहीं डालना है, उसको यूज करना सीखना है। दूसरी प्योरिटी जो है, प्योरिटी से हमारी रॉयल्टी दिखाई देती है, राइट? तो जो रॉयल घर के घर के बच्चे होते हैं वो रास्ते पे गिल्ली डंडा थोड़ी खेलते हैं। रॉयल घर के बच्चे रास्ते पे गिल्ली डंडा खेलने बैठते हैं, उनकी तरह बातें करते हैं, उनकी तरह खाते हैं, उनके जैसा खाते हैं, उनकी जैसा चिल्लाते हैं, आपने देखा है? वो क्वीन एलिजाबेथ के जो घर के बच्चे हैं वो कैसे बिहेव करते हैं, एटिकेट्स होते हैं ना। तो यहाँ पे भी बाबा हमें एटिकेट सिखाते हैं, बच्चे तुम जिस घर में जाने वाले हो, अगला जन्म जिस घर में होने वाला है, वहां के रीत रिवाज अभी सीखो, वहां पे जाके नहीं सीखेंगे, वरना वहां पे जाने के पहले तो काबिल ही नहीं बनोगे, काबिल नहीं होगे तो एंट्री नहीं मिलेगी। अमेरिका आना है तो पासपोर्ट चाहिए, वीजा चाहिए कि नहीं चाहिए, कि ऐसे ही हाथ हिलाते टिकट लेके बैठ जाएंगे तो वो इंडिया से भी नहीं एंट्री करने देंगे, देंगे एंट्री करने नहीं करने देंगे। तो अगर यहाँ पे स्थूल में एक कंट्री से दूसरी कंट्री में जाने के लिए वीजा पासपोर्ट चाहिए, तो इस फालतू गंदी ओल्ड दुनिया से सतयुग में जाने के लिए वीजा पासपोर्ट नहीं चाहिए। तो वीजा पासपोर्ट देने के भी पेपर्स होते हैं ना, फॉर्म फिल करना पड़ता है ना, पैसा भरना पड़ता है ना। तो इसी तरह से अगर मुझे रॉयल घर में जाना है तो उसके फॉर्म्स है, उसका पासपोर्ट्स के रिक्वायरमेंट्स है, उसके पासपोर्ट के फोटो के रिक्वायरमेंट्स है, सब कुछ रिक्वायरमेंट जो है वो रॉयल्टी के संस्कार जो है वो बाबा हमारे में कैसे भरते हैं वो एडवांस क्लास में सिखाते हैं। तीसरी बात कि जो प्योर होते हैं उनका खाना कैसा होता है, जैसा कहा जाता है, जैसा अन्न वैसा मन, जैसा पानी वैसी बानी, है ना? हमारे गुजराती में तो कहते हैं कि जेना घर नु पानी पियो ने एना जेवा थई जाओ, એટલે પાણી નહી પીવાનું ગમે અન્ના એવું ઉડકાર। तो ये जो पानी पीने की जो बात करते हैं ना, तो जिसके घर का पानी पीते, अगर किसी ने गुस्से में पानी भरा है और उसकी एनर्जी, क्योंकि पानी तो एब्जॉर्ब करता है एनर्जी को, वही पानी आपने पिया तो वो एनर्जी आपके आपके पास ट्रांसफर होती है। तो देखो हमारे शरीर में है ना तीन मेन ऑर्गन्स है जिससे हमारी एनर्जी ट्रांसफॉर्म होती है, एक है आंखें, दूसरे है हाथ और तीसरे है पैर। तो ये ट्रांसफर ऑफ एनर्जी के सोर्सेस ऑफ हमारे ये तीन आउटलेट है, वो आउटगोइंग है। दिस इज अवर थ्री आउटलेट ऑफ एनर्जी, पावरफुल एनर्जी, आंखों से, हाथ से और पैर से। इसीलिए हमारे हिंदुस्तानी सभ्यता में कहा जाता है कि हमें बड़ों के पैर छूने हैं, राइट? हम जब नमस्ते करते हैं तो हाथों से करते हैं, क्यों करते हैं पता है? हाथों से नमस्ते क्यों करते हैं? हमारे में क्यों सभ्यता नहीं है ये किसी को हग करने की या शेक हैंड करने की, पता है? क्योंकि हिंदुस्तानी जो सभ्यताएं है ना वो साइंटिफिक सभ्यताएं हैं। तो किसी को हग करना हो, आप क्या कम क्या होता है कि जब हम हग करते हैं ना तो उसकी पूरी बॉडी की एनर्जी हमारे में एब्जॉर्ब होती है। हम किसी को हाथ से हाथ मिलाते हैं तो उसकी पूरी एनर्जी हमारे में ट्रांसमिट होती है, हमें दिखती नहीं है लेकिन एनर्जी है, बिकॉज वी आर एनर्जी, दे आर एनर्जी, वी आर अ वॉकी टॉकी एनर्जी सेल, राइट? तो हमारी एनर्जी ट्रांसफर, इसीलिए हमारे में हैंडशेक नहीं है, हगिंग नहीं है, हमारे यहाँ पे नमस्ते है। नमस्ते करते हैं तो क्या करते हैं, देखो ये हाथ इसको छूता है तो इसकी एनर्जी ट्रांसफर होकर किसके अंदर जाती है, मेरे पास, मेरे अंदर रहती है। इट इज नॉट गोइंग आउट, आई एम नॉट वल्नरेबल, आई एम नॉट एक्सपोजिंग माई एनर्जी टू एनी बॉडी। सो यहाँ पर ये भी बाबा सिखाते हैं कि आपको अपनी एनर्जी को कैसे, क्योंकि यू आर अ डिवाइन बीइंग, यू कैन नॉट जस्ट एक्सपोज योरसेल्फ, ले लो मेरे को यूज करो, नो,
यू आर वेरी सेक्रेट, तो अपनी सेक्रेटनेस, अपनी पवित्रता, अपनी शक्ति, उसकी एक पर्सनल एक स्पेस है, हम अपनी पर्सनल स्पेस में किसी को भी नहीं आने देते हैं। लोग तो आजकल बोलते हैं ना हमारी पर्सनल लाइफ में मत आओ, राइट? पर्सनल लाइफ में इंटरफियर क्यों करते हो? तो पर्सनल लाइफ तो है, लेकिन मेरी अंदर पर्सनल इनर एनर्जी का क्या? उसके अंदर तो कोई भी आता है। कैसे आता है मैं आपको बताती हूँ, वो खाने से आता है। आपकी पर्सनल एनर्जी के अंदर एंट्री आपके खाने से होती है, किसी की भी। और इसीलिए ब्रह्मा कुमारीज में हम बहुत खाने के ऊपर महत्व देता है, हमारे लिए खाना इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। और कई लोग कहते हैं ये ब्रह्मा कुमारी वालों के तो बहुत नाटक होते हैं, तो खाते नहीं है, ये नहीं करते हैं, वो नहीं करते हैं। बिकॉज हम मेडिटेट करते हैं तो हम अपनी मेडिटेशन की लाइफ को सीरियसली लेते हैं, बिकॉज वी आर सीरियस अबाउट अवर मेडिटेशन लाइफ, बिकॉज दैट्स वॉट गिव्स अस पावर, दैट्स वॉट गिव्स मी, मेक्स मी फील happier and powerful and under control. So I have to do certain things. Of course, agar aapko diabetes hai, to aap roz ki agar aap mithaiyan khayenge, to 400 pe jayega na? 400 pe jayega. Aur phir, aap phir out of control ho jate hain, aapko weaknesses feel hoti hai, aap jitna karna chahe utna kar nahi paate hain, you become vulnerable. So we are teaching, Baba is teaching us how to be live a sattvic life. So sattvic ahar. So sattvic ahar ke liye, wo ahar jo hamari purity of mind or intellect or body ko promote karti hai. Aisa khana khana jisse hamari pavitrata intact rehti hai. Aur uske, aur wo kaunse khane hai? तो जैसे फ्रेश फ्रूट है, वेजिटेबल्स है, मिल्क है, बटर है, नट है, हम ऐसा नहीं है कि कच्चा खाए, बेस्ट से बेस्ट खाना बनाए, लेकिन बहुत ज्यादा मरी मसाला ऐसा एकदम हाई, लाइक यू नो हाई फ्लेम पे बनाया हुआ हॉट खाना, तो वो सात्विक आहार में नहीं आता है। और वो न सिर्फ हम खाने के ऊपर ध्यान दे, लेकिन जब हम खाना खाते हैं तो हम न टीवी देखते हुए खाना खाएं, न बातें ज्यादा करते हुए खाना खाएं, न डाइनिंग टेबल डिस्कशन करते हुए खाना खाएं, न व्यर्थ की बातें खाना करते हुए खाना खाएं, और जितना हो सके उतना अपने हाथों से खाना खाएं। आज तक भी मैं तो अगर आम का रस भी खाना होता है तो मैं तो उंगली डाल के चाट चाट के ही खाती हूँ, मुझे कोई शर्म नहीं है। दिस इज हाउ आई एम। क्यों? क्योंकि सबसे हाइजीनिक, देखो किसी का भी फोर्क होगा ना या चम्मच होगी तो किसी ने किसी के मुंह में डाली होगी, लेकिन आपका हाथ तो किसी के मुंह में नहीं जाता है ना, आपका हाथ किसी के मुंह में नहीं जाता है ना। सबसे ज्यादा हाइजीनिक और सबसे ज्यादा प्योर जो है वो हमारी उंगलियां हैं, वो फोर्क, वो चमचा। और इट इज सो इंटरेस्टिंग, मेरे पिताजी जो थे ना, उन्होंने हमें बचपन से ही ऐसे सिखाया था कि बातें, आप जब खाना खाओ ना तो आवाज नहीं होनी चाहिए। अभी आप स्पून से खाना खाएंगे तो टनंग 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 आवाज होती है ना, तो हमें अलाउड ही नहीं था स्पून से खाना खाने का, बचपन से ही स्पून से खाना नहीं खाया है, राइट? तो वो क्यों नहीं खाया है, वो तो पिताजी ने बोला इसलिए किया, लेकिन आज उसकी वैल्यू पता चली। खाओ तो भी शांति में खाओ, नहीं? तो ये है सात्विक भोजन। सात्विक भोजन के बारे में डिटेल में और बताऊंगी मैं आपको, लेकिन ये सारे जो मैंने आप ऊपर लिखे हैं वो सात्विक भोजन है। सात्विक भोजन के न सिर्फ हम सिर्फ कैसे खाना खाते हैं, लेकिन कैसे खाना बनाते हैं, कैसे खाना पिरोसते हैं, कौन सी कॉन्शियसनेस में बनाते हैं, वो भी उसमें आता है। फिर राजसिक आहार, तो राजसिक माना राजा, राजाओं के घर में कितने होते हैं, खाना होता है इतना, और वैरायटी होती है इतना, राइट? अभी जितना ज्यादा खाने में बुद्धि डालेंगे, जितना एक्सपेंशन में डालेंगे, उतना टाइम मनी एनर्जी सब वेस्ट जाती है। और हम खाते कितने हैं, पेट मांगता कितना है, इतना सा पेट कितना मांगता है, इतना सा, राइट? और उसके लिए इतना विस्तार करेंगे तो आपका टाइम एनर्जी सब वेस्ट जाता है। और कई लोग जो है वो फटाफट फटाफट खाते हैं,
और राजसिक माना क्या, वैसा खाना जिसके अंदर ज्यादा तली हुई चीजें, मरी मसाले। अगर आप भरपेट रात को खाना खा के बैठेंगे मेडिटेशन करने तो आप सोएंगे, है ना, ऐसा कहा जाता है। मैं अभी किसी ने कहा था कि मेरे पास, हाँ अभी अभी मेरे पास किसी ने क्लिप भेजी थी, उसमें कहा गया था कि जब हम आजकल तो बहुत फैशनेबल हो गया इंटरमीटेंट फास्टिंग एंड ऑल, राइट, अभी तो आजकल सब वो करते हैं अवेयरनेस में। तो जब फास्टिंग करते हैं तो क्या होता है कि हमारे जो टॉक्सिक है वो पहले चू अप हो जाते हैं। तो जितना जरूरी है पेट के लिए, देखो सात्विक खाना जो है ना वो मन का खाना है, राजसिक खाना जो है ना वो पेट का और जीभ के लिए खाना है ना, टेस्टी। अगर मुझे टेस्टी खाना है ना तो उसे राजसिक वृद्धि बढ़ती है, राजसिक वृद्धि बढ़। अगर आपने देखा होगा, अगर आप खाना खाते हैं उसके अंदर मिर्ची कम है, नमक कम है, और अगर आपके चेहरे के हाव भाव बदलते हैं ना, तो हमारी वृत्ति राजसिक है, और कंप्लेन करते हैं तो राजसिक है। बिना नमक का खाना सीधा गले में जाना चाहिए, कोई कंप्लेन नहीं होनी चाहिए बाजू वाले को, समझ में ही नहीं आना चाहिए ना। मैं खाना खाने बैठती थी ना, मैं बिल्कुल बात नहीं करती थी, तो मैं खाना खाके खड़ी हो जाएगी, खिचड़ी में वो नहीं होगा, नमक नहीं होगा, मैं तो खाना खाके खड़ी हो जाएगी, फिर मेरे पिताजी खाने बैठेंगे, फिर मेरे पिताजी कहे इसमें तो नमक नहीं है, मेरी मम्मी मेरे को डांटेगी, तूने बोला नहीं इसमें नमक नहीं है, मैंने बोला मेरे को तो ओके लगी, मेरे को तो प्रॉब्लम नहीं थी। कि हमारी वासना जो है वो हमें भूख मिटाने के लिए, शरीर को चलाने के लिए खाना है। लेकिन ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ कि आपको टेस्टी नहीं खाना है। आप अगर हम क्योंकि मैं हमारे रिट्रीट सेंटर के लिए मैं शेफ हूँ, तो आई कुक फॉर थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ पीपल। तो मैं जब भी आई तो मुझे यहाँ पर आके बताया गया, क्योंकि इंडिया की तरह तो आप खाना नहीं बना सकते हैं, इसमें मरी मसाला नाको, तेल डालो, मिर्ची डालो, नहीं। देखो मुझे खाना कैसे बनाना था, सोया फ्री, डेयरी फ्री, लाइक वीगन, फिर नट फ्री, फिर नाइटशेड फ्री, व्हाट नॉट फ्री, कितने फ्री, सब कुछ फ्री, चिली फ्री, फिर उसमें बैगन नहीं होना चाहिए, मशरूम नहीं होना चाहिए, टमाटर नहीं होना चाहिए, ऑनियन नहीं होना चाहिए, गार्लिक नहीं होना चाहिए, नमक कम होना चाहिए। अभी खा और टेस्टी भी होना चाहिए, अभी खाना बनाओ। तो वो सब में भी खाना टेस्टी कब बनता है वो मैं आपको बताती हूँ, उसकी सीक्रेट बताती हूँ। तो जब हम बहुत फास्ट गति से खाते हैं वो भी जो है वो राजसिक खाना में जाता है। और सबसे इंजूरियस फॉर स्पिरिचुअल हेल्थ इज तामसिक खाना। तामसिक खाना वो खाना होता है जो हमें स्लगिश बनाता है और हमारे में डिसीज पैदा करता है, और उसके लिए है मीट और एग्स और अल्कोहल, ऑनियन, टबैको, ड्रग्स, गार्लिक। अभी आप कहेंगे ऑनियन गार्लिक क्यों, तो देखो ये आर्ग्यूमेंट का विषय नहीं है, लेकिन जो रॉयल घराने के लोग होते हैं, मेरे पास आर्टिकल, मैंने दो आपके लिए क्लिप रखी है, रॉयल घराने के लोग होते हैं ना वो ऑनियन गार्लिक नहीं खाते हैं। दूसरी बात, कृष्ण ने भी अपने पैर से ऑनियन गार्लिक को लात मारी थी, फिर शिव के लिंग के ऊपर सब कुछ एक बार चढ़ाया गया, जब ऑनियन गार्लिक चढ़ाया गया तो वो लुढ़क के गिर गया। चौथी बात, किसी भी मंदिर में, कृष्ण के मंदिर में भोग लगता है तो ऑनियन गार्लिक का नहीं लगता है, श्राद्ध में भोग लगता है, ऑनियन गार्लिक का नहीं लगता है। अमेरिका के टेम्पल्स कन्वीनियंस टेम्पल्स होते हैं, आइडियलिस्टिकली टेम्पल्स में ऑनियन गार्लिक का भोग नहीं लगता है। घर में सत्यनारायण की पूजा होगी तो आप ऑनियन गार्लिक का खाना थोड़ी लगाते हैं, नहीं लगाते ना। मतलब जो अभी जो देवी देवता नहीं खाते हैं तो मैं क्यों खाती हूँ, फर्स्ट क्वेश्चन, राइट। तो ऑनियन गार्लिक जो है वो कोई भी ऋषि देखो, कोई भी योगी देखो, कोई ऑनियन गार्लिक नहीं खाता है, राइट। तो उसके अंदर मुझे डिटेल में नहीं जाना है। और फिश, मीट, एग्स, पोल्ट्री नहीं खाना है, क्योंकि हमें ये पता होना चाहिए
कि जब पता है हमारे घर में जब कोई शरीर छोड़ देता है, कोई गुजर जाता है, तो हम उनकी जो मृत्यु शैया जो होती है, राइट, उनकी तो डेथ बॉडी होती है, तो उनको क्या हम अपने घर में 15-20 कितना भी प्यारा हो क्या 2-4 दिन के लिए ऐसे रखते हैं? मैं अमेरिका की बात नहीं कर रही हूँ, फ्यूनरल हॉल में नहीं, घर के अंदर रखते हैं डेड बॉडी को? अमेरिका में तो अलाउड ही नहीं है, वो तो डिफरेंट स्टोरी है, लेकिन इंडिया में रखते हैं डेड बॉडी को? नहीं रखते हैं। फिर अगर उनको जाकर अगर उनका अग्निदाह करके आएंगे फिर क्या करते हैं पता है? तब तो पहले तो खाना नहीं बनता है घर में, राइट, खाना घर में नहीं बनता है, फिर सारा सफाई करते हैं, सारा घर धोते हैं, फिर खुद कुनाते हैं। अभी वो मेरी माँ थी, मेरा पति था, उसके साथ इतने जन्म रही और उसका उसने शरीर छोड़ दिया, तो उसकी लाश को अगर मैंने वो उनकी लाश का अगर क्या अग्नि संस्कार करके आई तो मैंने नहाना शुरू कर दिया, मैंने सफाई घर की करना शुरू कर दी, ऐसा कहा वो प्यार कहाँ गया? प्यार कहाँ गया? साइंटिफिकली ट्रू है, क्योंकि वो जब उस आत्मा शरीर छोड़ देती है तो उसकी वासना, उसके वाइब्रेशन जो है वो नेगेटिव वाइब्रेशन जो भी होते हैं वो फास्ट रिलीज होना शुरू हो जाते हैं, तो इसलिए सब कुछ वॉश अवे करने के लिए उसको धोते हैं, साइंटिफिकली राइट है। लेकिन जो नॉनवेज खाते हैं, पहले तो वो बेचारे को गले में पकड़ के उसको मार मार के उसको डर के जो है उसको मारा गया, वो मारा गया उसको, फिर उसकी डेड बॉडी पता नहीं कितने समय तक कहाँ कहाँ घूमी, कितने रेफ्रिजरेटर में रही, और उस डेड बॉडी को मैं घर पे लेके आई, फिर मेरे फ्रिज में मैंने वो डेड बॉडी पार्क किया, और वो डेड बॉडी घर में पार्क किया, फिर उसको अपने हाथ से उस डेड बॉडी को काटा, फिर उसको स्टोव पे रखा और उस डेड बॉडी को मैंने फिर अपने पेट में डाला। अपने घर के आदमी की डेड बॉडी को स्मशान में डालेंगे और दूसरे एनिमल की डेड बॉडी को पेट में डालेंगे, क्या लॉजिक है? क्या लॉजिक है ये? हाँ, घर का पति गुजर गया तो उसको डेड बॉडी को डाल देंगे और एनिमल की डेड बॉडी को घर में ला ला के सजा सजा के अपने उसके ऊपर रख रख के खाएंगे। कौन से टाइप का हम जीवन जी रहे हैं? अब वो जब मरा, वो प्राणी को जब मारा गया तो उस प्राणी के बॉडी में से कौन से केमिकल्स रिलीज हुए होंगे, और उस केमिकल्स को मैं अपने बॉडी में डालती हूँ, क्योंकि सिर्फ फ्लैश तो नहीं जाती है ना, फ्लैश के साथ साथ उसके वाइब्रेशन भी जाते हैं, तो ऐसा खाना खाकर मैं कौन सी स्पिरिचुअल बन जाऊंगी? और कहते हैं एग्स में तो क्या होता है, फर्टाइल नहीं होता है, व्हाटएवर देयर साइकोलॉजी। एग, हैन ने एग क्यों दिया? एक लाइफ को लाने के लिए, और उसको मार कर क्या मैं उसके अंदर से लाइफ ला सकती हूँ वापस? सो एग इज ऑल्सो नो नो। वाई एम आई टेकिंग अवे द राइट ऑफ पीपल लिविंग लाइफ ऑफ एनी एनिमल? फिर कहते हैं प्लांट्स में भी होते हैं, लेकिन प्लांट्स के अंदर अगर आप वो जो फ्रूट देते हैं उस फ्रूट के बीज को बोओगे तो 1000 एप्पल मिलेंगे, लेकिन एक बार अगर उस चिकन को काट दिया तो उसके अंदर से कोई 1000 चिकन बाहर नहीं निकलती है, समझा? तो इस तरह से नो मीट, नो एग, नो टोमेको, नो अल्कोहल, नथिंग, तो वो जो है वो तामसिक फूड में आता है। दिस आर द टू आर्टिकल्स विच सेज गार्लिक is a toxic and a brain synchronization destroyer. Next, why royal can't eat garlic and all other foods Queen Elizabeth restricted? Queen Elizabeth ke chef mein, this is an article which says, she doesn't like garlic aur uske chef jo hain, unko garlic use karne ki no, no, no hai. To Queen Elizabeth ke kitchen mein bhi garlic nahi jata hai. क्यों? क्योंकि रॉयल जो बच्चे होते हैं, रॉयल घराने के लोग गार्लिक नहीं खाते हैं। फिर प्योर डाइट के लिए जो है वो कुकिंग इन सोल कॉन्शियसनेस, आत्मिक भाव में आकर हमें खाना बनाना चाहिए। अब खाने के वाइब्रेशन जो है वो हमारे पास अपने उंगलियों से आते हैं, तो लोग बाहर का खाना खाते हैं,
जो बाहर खाना बनाते हैं उनकी कॉन्शियसनेस क्या होती है, वो कोई हमें मंदिर में प्रसाद की तरह से हमें कोई भोग लगाने के लिए तो वो नहीं खाना बनाते हैं, वो पैसा कमाने के लिए बनाते हैं। और जैसे लोग जिसने खाना बनाया वो मनी कॉन्शियस, तो जिसने खाना खाया वो मनी कॉन्शियस, फिर वो मनी मनी के पीछे ही भागता रहेगा। उसकी भावना ऐसी थोड़ी है कि आपकी हेल्थ अच्छी हो। आप में से कई होंगे जो बाहर का खाना रेगुलरली खाते होंगे लेकिन अभी ये कोरोना की वजह से नहीं खाते हैं और अपनी लाइफ में चेंज देखते होंगे। व्हाट यू सी इन योर चेंज इन योर लाइफ एंड यू आर व्हाट यू ईट, आप वो हो जो आप खाते हो। इसीलिए जब खाना बनाए तो प्योर कॉन्शियसनेस से बनाए, स्वच्छता से बनाए, भगवान के या तो कोई एक्स्ट्रा मेडिटेटिव म्यूजिक बनाकर खाना है, क्योंकि ये हाथ से जो है ना, जो खाना बनाता है ना उसकी भावनाएं इस हाथ से जाती है। और इसीलिए अगर कोई गुस्सा करता है तो उस दिन उसके हाथ का खाना न खाना और उपवास करना बेटर है, या दूध पी लो। लेकिन जिसने गुस्से में खाना बनाया है उसका अगर खाना खाएंगे तो आपके अंदर उसके वाइब्रेशन जाएंगे। तो ये सारी बात हम बहुत कॉन्शियसली, बिकॉज हम यहाँ पे सोल कॉन्शियस बनने की कोशिश कर रहे हैं और अपने अंदर डाल रहे हैं अपोजिट एनर्जी, बिकॉज इट्स ऑल एनर्जी, फूड इज ऑल्सो एनर्जी बिकॉज इट्स अ लिविंग बींग, एवरीथिंग इज अ लाइफ, प्लांट हैज अ लाइफ, ह्यूमन बींग हैज अ लाइफ। सो व्हाट काइंड ऑफ अ लाइफ इज गुड फॉर मी एंड नॉट गुड फॉर मी, आई हैव टू डिसाइड। फिर जो भी फूड है, क्योंकि देखो आज हम जिस जीवन में रहते हैं ना, सभी खाना जो है, सभी फूड जो है वो जो है वो पॉल्यूटेड है। तो आप कहेंगे कि बैंस कोई भी चीज पवित्र नहीं है, राइट, कोई भी चीज पवित्र नहीं है। लेकिन फिर उसके वो पवित्र बनाने के लिए हम वही यूनिवर्सल, वही परमात्मा की एनर्जी के पास जाए और हम भोग लगाते हैं, और भोग लगा के फिर खाना जो है, जैसे मैं आपको बताती हूँ हम क्या करते हैं, हम खाना बनाते हैं फिर डिब्बियों में रखते हैं, एक प्लेट होती है, फिर उसे ऑफर करते हैं, और ऑफर करने के बाद फिर उसे सारे खाने में मिक्स करते हैं और फिर सारा परिवार वो खाना खाता है। मैं आपको ये बताती हूँ कि मैं इतनी बीमार पड़ती थी, हर 15 दिन में इतनी बीमार पड़ती थी कि बात मत पूछो, लेकिन भोग लगाकर खाना खाने के बाद मेरी कई बीमारी चली गई है। ये मैं प्रैक्टिकल अनुभव से बताती हूँ। मैं अगर आपको अपना फोटो दिखाऊंगी ना तो आपको लगेगा आज से 25 साल पहले का फोटो, ऐसा लगता है कि जैसे कि ये लड़की के अंदर कोई जान ही नहीं है, इसके अंदर कुछ नहीं है, ऐसा फील होता था। अभी भी फोटो है मेरी, वो देखती हूँ और आज अपने आप को देखती हूँ तो मुझे पता चलता है कि हाउ मच इट हैज हेल्प, हाउ मच फूड ट्रांसफॉर्मेशन हैज हेल्प माई फिजिकल एंड मेंटल वेलबींग। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि आप कैसा खाना खाते हो, किसके हाथ का खाते हो। इसीलिए 99% मैं सिर्फ अपना हाथ का बनाया हुआ खाना खाती हूँ, 99%, नॉट इवन मेरी भाभी का या मेरी जिसका या उसका या किसी का नहीं, 99% मैं अपना बनाया खाती हूँ। अगर मैं सेंटर पे जाती हूँ तो खाना अच्छा बनाती हूँ तो वहां भी सेवा मुझे खाना बनाने की मिल जाती है। वैशाली आई ना, वैशाली खाना बनाएंगी, तो बहन ने बाहर, क्योंकि बहन बहन बोलती अभी तेरे हाथ का खाने को कब मिलेगा, तो इवेंचुअली आई एंड अप ईटिंग अपने हाथ खाना। इसलिए कभी कभी अगर कोई ऐसा होता है जहां पे मैं सेंटर पे कहीं जाती हूँ और मुझे नहीं बनाना होता है तो मैं दूसरों का हाथ का, बहनों का, वही आश्रम में बनाया हुआ खा लेती हूँ। Otherwise, I am very lucky that जहाँ जाती हूँ लोग किचन हाथ में देते। मेरा भी जहाँ जाती हूँ लोग किचन हाथ में देते। तुम अच्छा बनाती हो ना वैशाली, तुम बनाओ। मैं कब आपके लोगों के हाथ का खाऊंगी। हाँ, कभी कभी माताएं होती है, जब बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है, जब सिस्टर शिवानी आए थे तो मेरा प्रोग्रामिंग में, मेरी सेवा प्रोग्रामिंग की थी, तो मैं प्रोग्राम हैंडल्स करती थी, सब कॉर्पोरेट्स में प्रोग्राम थे ना, उस वक्त मैं किचन में गई नहीं थी, तो भी माताएं बोलती वो तेरा थोड़ा आधा एक घंटा ना तू आके ये जिसका वगार करके जाएगी। मैंने बोला मैं नहीं आएगी, मैं प्रोग्राम ही हैंडल करूंगी, क्योंकि मेरा आधा माइंड, यू नो यू कैन नॉट डू दैट। सो इट्स नॉट लाइक मैं खाना बनाती हूँ देन आई वांट टू बी 100% देयर। तो इट्स इंटरेस्टिंग। और मैं मानो ना, मैं कभी घर में खाना नहीं बनाया है,
मैं कभी ब्रह्मा कुमारी आने के पहले, मैं आज तक मेरे घर में आज तक, आज का रिकॉर्ड है, 2 महीने में एक बार रोटी बनाती हूँ. आई डोंट लाइक टू मेक रोटी. आज भी मैं सिर्फ 2 महीने में एक ही बार घर पे रोटी बनाती हूँ. हाँ संजय भाई, मेरे जैसी बहन मिल जाए तो आपका वो बेड़ा पार हो जाए. फिर 2 महीने में एक बार रोटी मिलेगी. मुझे नहीं था, लेकिन हाँ बाबा का बनने के बाद सब कुछ सीखी. आज आप बोलो मैं इटालियन बनाती हूँ, मैक्सिकन बनाती हूँ, थाई बनाती हूँ, सब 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 खाना बनाती हूँ, लेकिन बाबा के यज्ञ के लिए, बाबा के बच्चों के लिए सब कुछ करना है. लेकिन अपनी पर्सनल, मुझे अच्छा लगता है, मैं अच्छा बनाती हूँ, लाओ बना बनाओ, नहीं. मेरा खाना बहुत सिंपल है, मतलब यू नो एक पोट खाना है बस, इतना सा ही खाना है बस. सो मेरे डिसिप्लिन, हमारी अपनी खुद की डिसिप्लिन फिर हम बनाते हैं. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज इट्स हेल्पिंग मी, है ना. दूसरी बातें हैं दिव्य गुणों की धारणाएं, कि अगर हमें जीवन में वो चेंजेस लेने हैं, जैसे आप लोगों ने शेयर किया कि हमें शांति महसूस होती है, हमें ये महसूस होता है, वो महसूस होता है, तो धीरे धीरे आपके अंदर परमात्मा ने जो है ये गुण परमात्मा की गिफ्ट से आना शुरू हो जाते हैं. सिंप्लिसिटी, विस्तार में नहीं जाना है, प्योर रहना है, रॉयल्टी से रहना है, हम्बल रहना है, ऑनेस्ट, जो है जैसा है वो प्लेट पे है, राइट. और शायद इसीलिए आप रिलेट कर पाते हैं, बिकॉज दिस इज व्हाट आई हैव लर्न्ड फ्रॉम दिस नॉलेज. बी ऑनेस्ट, बी एंड शेयर व्हाट यू रियली बिलीव इन. तो फिर आपको फिर रात को सोते वक्त सोचना ही नहीं है वापस कि मैंने ठीक किया नहीं किया, क्योंकि दिल से किया, सच्चाई से किया, दिल की सच्चाई सफाई से कर्म करते हैं, तो धीरे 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 पवित्रता आना शुरू हो जाती है. दूसरी बात कि हमारे रोज की मुरली होती है, वही मुरली क्या होती है वो मैं आपको थोड़ी सी बता देती हूँ क्योंकि हमारे पास थोड़ा टाइम है. तो रोज की मुरली माना रोज सत्य के संग में रहना. सत्य के संग माना क्या, सारे जीवन में अभी आपके लिए सिर्फ एक ही, दो ही सत्य है अगर समझा है तो, मैं आत्मा सत्य और परमात्मा सत्य, बाकी सब झूठ. और इसीलिए लोग कहते हैं झूठी माया झूठी काया झूठा सब संसार रे, राइट. लेकिन वो माया भी जाती नहीं है. क्यों नहीं जाती है, क्योंकि अपने सत्यता का स्वाद नहीं मिला है, अपने सत्यता को चखा नहीं है, टेस्टी नहीं किया है. लेकिन अभी आपने कर लिया है, अगर आपको कुछ भी अनुभव हुआ है ना इतने 5 वीक में, वो सत्यता की वजह से ही हुआ है. यू हैव टच योर ट्रूथ, यू हैव लर्न द ट्रूथ अबाउट योर सेल्फ, अदरवाइज यू कैन नॉट फील इट, यू कैन नॉट जस्ट एक्सपीरियंस इज नथिंग अनलेस यू टच योर ट्रूथ. सो दैट्स द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, आपने अपनी सत्यता का अनुभव किया. तो वो अनुभव जो है वो डीप में जाने के लिए 4 सब्जेक्ट है, ज्ञान योग धारणा सेवा, जो मैंने फर्स्ट लेसन में भी किया था. मुरली के अंदर, मुरली क्या होती है, मुरली कुछ नहीं है, मुरली इज अ पॉजिटिव कॉन्वर्सेशन विथ यू अबाउट योर लाइफ फ्रॉम गॉड, दैट्स मुरली. उसका कुछ भी लाइक इट्स नॉट अ बिग लाइक कोई उसकी बिग वो बनाने की जरूरत नहीं है. मुरली इज नथिंग बट अ स्टेटमेंट, अ लेटर, 2 पेज की बातें हैं जो भगवान आपसे करता है, आपकी ही जीवन की करता है, हमारे ही जीवन की करता है, हमारे ही लिए कहता है और हमारे ही परिवर्तन के लिए है. आज किसी के पास, मैं आपको ऑनेस्टली कहती हूँ, किसी को हमारे में इंटरेस्ट नहीं है. हमारी जिंदगी बनाने में किसको इंटरेस्ट है वो बताओ मुझे. आपको बिठा के आपकी जिंदगी को आबाद बनाने के लिए किसी को इंटरेस्ट है दुनिया में? आप ट्रस्ट करते हो अगर वो आपको कहे कि मैं आपकी जिंदगी आबाद बना दूंगा, आप ट्रस्ट करेंगे? क्योंकि वो एक, वो अंदर से वो महसूस नहीं होता है 100%. लेकिन मुरली जब आप पढ़ते हैं ना तो आपको महसूस होता है कि मुरली, इसीलिए कल मैंने बताया ईश्वरीय यूनिवर्सल ज्ञान है. यूनिवर्सल ज्ञान क्यों है, क्योंकि रशिया के भी सुनते हैं, फिर टर्की के भी सुनते हैं, इस्लामाबाद के भी सुनते हैं, यू नो हर जगह के लोग ये मुरली. एंटार्क्टिका में भी है, सॉरी एंटार्क्टिका नहीं, अर्जेंटीना में भी है सेंटर्स, ब्राजील में भी है, पोर्टुगल में भी है, अब सब जगह पे जो है
वो लोग सभी के सभी तो हिंदुस्तानी नहीं है ना, सभी के सभी तो इंडियन नहीं है, हिंदुस्तानी नहीं है, रोज मुरली सुनते हैं, उनको ट्रांसलेट की हुई मिलती है, लेकिन रोज मुरली सुनते हैं, नॉट अ सिंगल डे। नेक्स्ट टाइम जब आप मैं क्लास करेंगे तो मैं आपको उनका वीडियो दिखाऊंगी कि कैसे लोग उससे अपने आप को रिलेट, क्योंकि दिस इज ऑल अबाउट माई लाइफ, इट इज नॉट अबाउट धर्म की ये स्क्रिप्चर, कुछ नहीं है। सो दैट्स व्हाट इज अ मुरली अबाउट। तो जैसे मैंने कल आपको कहा था, दिस आर द स्टूडेंट्स, देखो इंडिया में रहे हैं उनके लिए तो नई बात नहीं है, लेकिन देखो इतने स्टूडेंट बैठ के पढ़ते हैं यूनिफॉर्म में, तो व्हाइट जो है वो यूनिफॉर्म है हमारा। जैसे मैं जॉब पर जाती हूँ तो मैं व्हाइट नहीं पहनती हूँ, लेकिन जब मैं सेवा के स्थान पे हूँ तो मुझे ये व्हाइट जो है वो हमारा यूनिफॉर्म है। तो मुरली क्या है? तो मुरली जो है, जो मैंने जैसे कल आपको बताया था कि परमात्मा शिव ने ब्रह्मा बाबा के द्वारा कुछ एक जो नॉलेज शेयर की, क्योंकि भगवान जो है उसे बोलने के लिए शरीर चाहिए, तो जब वो आते थे तो ब्रह्मा बाबा की जैसी ही आवाज होती थी और वो मुरली की आवाज भी वैसी होती थी, तो आत्मा आती थी। देखो अभी आप कहेंगे आत्मा, ऐसे भी लोगों के अंदर आत्मा आती है कि नहीं आती है? तो मनुष्य की आत्मा मनुष्य में एंटर हो सकती है, तो भगवान की आत्मा मनुष्य में एंटर ऐसे नहीं कर सकती है, बराबर? अभी वो क्यों साधारण तन में आई? अभी कृष्णा के पोज में आएगी तो क्या कर देंगे लोग? उसका कहेंगे कि ये कृष्ण की आत्मा जो है वो कृष्ण का बंसी बजाते हुए आई है, तो वो आपको लगता है कि वो कृष्ण को छोड़ेंगे बंसी बजाता हुआ कृष्ण? हाँ, उसको तुरंत भागना पड़ेगा, राइट? तो इसीलिए परमात्मा जब आते हैं तो बहुत साधारण तन में आते हैं, तो साधारण तन में आकर उसको परमात्मा को पहचानना उस सबके बस की बात नहीं है। This is God. This is what he is talking. That makes sense. उसके लिए दिव्य नेत्र चाहिए। तो दिव्य नेत्र जो है वो परमात्मा हमें देते हैं कि ये है तुम्हारा सत्य, और अपनी सत्य की पहचान और परमात्मा सत्य की पहचान देने वाला इस तन में आता है। कल भी मैंने कहा था, आप अगर सेंटर पे भी जाओ, इनको हाथ नहीं जोड़ना है, इनको पैर नहीं पड़ना है, ये गुरु नहीं है, ये टीचर नहीं है, ये भगवान नहीं है, ये सिर्फ एक बॉडी है जिसके अंदर परमात्मा आते थे, लेकिन रिस्पेक्टेड बॉडी है। वी हैव टू रिस्पेक्ट, राइट? बड़े होते हैं, बड़े को रिस्पेक्ट तो देते हैं ना, तो एक रिस्पेक्ट की तरह से हम सभी ब्रह्मा बाबा को याद करते हैं, उन्होंने जो बलिदान दिया है, उन्होंने जो कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है लाइफ में, उसको वो अप्रिशिएट करते हैं, लेकिन वो ऐसे जाके भगवान की तरह से पैर पड़ो फिर उसके ऐसे ऐसे करो, ये सब नहीं करना है। लिटरली मेरे घर में भी अगर आज आप देखेंगे ना, किसी भी दीवार पे किसी भी प्रकार के लाइक सिर्फ ये ब्रह्मा बाबा का एक फोटो है, दैट्स इट। जितनी सिंप्लिसिटी उतनी हमारे मन के लिए वो बेटर है, वो दैट्स व्हाट इज गोइंग टू हेल्प यू। तो परमात्मा जो है वो इस तन में आकर उन्होंने 1936 से 69 तक, क्योंकि 18 जनवरी 1969 में ब्रह्मा बाबा ने शरीर छोड़ा, तो ये सब बाबा की मुरली सुनाते वक्त 1936 की भी है ये सर, मतलब 36, 35, 40, 50 अराउंड के ये सब फोटोज है। तो जब वो ब्रह्मा बाबा बच्चों के साथ ऐसे बैठ के मुरली सुनाते थे, तो ऐसे बाबा ऊपर बैठते थे और मुरली सुनाते थे। अभी ये जो है वो ब्रह्मा बाबा की आवाज है, और वो ये जो भी ज्ञान आपने सुना है ना, इट कम्स फ्रॉम हियर, ये उनकी आवाज है। आत्म अभिमानी होते हैं वो शिष्टाचारी बनते हैं,
परमात्मा ही बन करके कृष्ण देही अभिमानी या आत्मभगवानी और उनको सब जाते हैं। देखो बच्चे, पाप आत्मवृत्ति है, पुण्य आत्मवृत्ति है। तो मैं सुनते हैं कि पाप जीव बनते हैं या पुण्य जीव बनते हैं, तो कह लो पाप आत्मवृत्ति है, शरीर नहीं है। क्यों? संस्कार आत्मा में रहते हैं, शरीर को विनाश हो जाते हैं। तो बोया तुम जानते हो बच्चे के बाप को, शिव बाबा को, परम पिता परमात्मा को अविनाशी सज्जन भी कहते हैं। अविनाशी सज्जन का अर्थ क्या है? आत्मा भी अविनाशी, तो आत्मा का पाप भी अविनाशी। क्योंकि मरता है विनाश होते हैं शरीर, आत्मा तो विनाश नहीं होती है। हाँ, इतना कह दिया पहले पहले कि जो आत्मा है वो करुणता लगा, योग में लगाओ तो कठिन उतर की जाए, तो कठिन उतरेगी में भी कराती हूँ। एग्जैक्टली ये नहीं है आप आत्मा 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 कराया मेडिटेशन में बैठे तो क्या बताते हैं आप आत्मा, राइट? तो ये ब्रह्मा बाबा की अपनी आवाज है, और ब्रह्मा बाबा की आवाज का अगर आपने पीछे का एकदम शांति से सुना होगा, बाबा ने ये क्या कहा, ब्रह्मा भी शिव बाबा को याद करता है। माना ब्रह्मा भगवान नहीं है, वो भी लाइट को याद करता है, उसे भी अपने आप को कनेक्ट करना पड़ता है, इसलिए वो परमात्मा नहीं है। तो ब्रह्मा बाबा भगवान नहीं है, राइट? हमें और कोई साईं बाबा बना के बैठाना नहीं है, समझा? तो ब्रह्मा बाबा की कोई पूजा नहीं होती है ब्रह्मा कुमारी इसके सेंटर में, सिर्फ वहां पे थोड़े से फूल होते हैं, फ्लावर वाज होता है, दैट्स इट। कभी आप ब्रह्मा बाबा को ऐसा माला विला सजा के, इट्स लाइक नो, वी डोंट डू दैट, घर में भी नहीं। तो ये आपका सेशन जो है कल्पवृक्ष का, वो आपका एडवांस क्लास में मैं करूंगी। और जब ब्रह्मा बाबा ने शरीर छोड़ दिया, उसके बाद जो है दादी प्रकाश, दादी गुलजार, जो अभी दादी जानकी ने अभी शरीर छोड़ा, तो दादी जानकी के बाद दादी गुलजार जो है वो ब्रह्मा कुमारी इसकी हेड है, एडमिनिस्ट्रेटिव हेड है। तो उनके तन में जो है शिव बाबा आते थे। अब उनके तन में शिव बाबा आते थे, और जो भी नॉलेज आपको मिलती है वो उनकी रिफाइंड नॉलेज है। तो क्योंकि ब्रह्मा बाबा ने शरीर छोड़ दिया, तो अपनी जो कंप्लीट, जो बाबा ने कहा था, परमात्मा ने कहा था, वो सब कुछ उन्होंने माना और अपनी कंप्लीट स्टेज बनाई। तो उनकी आत्मा और शिव बाबा की आत्मा दादी में प्रवेश करती थी। तो जब दादी में प्रवेश करती थी, तो दादी की जो कॉन्शियसनेस है ना, वो स्विच ऑफ होती थी। तो शी इज नॉट इन हर अवेयरनेस, एंड देन शी स्टार्ट स्पीकिंग। तो ये दादी के दो वॉइसेस है, ये दादी की आवाज है और फिर बाबा की आवाज, मतलब जब उनके अंदर परमात्मा एंटर करते हैं तो उनकी आवाज। अब फेस देखो, आवाज देखो और शब्द देखो, डे एंड नाइट डिफरेंट है। तो इससे ही पता चलता है कि This is human beings' words and this is God's words. तो ये दादी की आवाज है। तक लगातार हो जाए तब तक
ये अभ्यास बीच बीच में करना चाहिए। मतलब पहले का जैसे हमारा नियम है, ये ट्रैफिक कंट्रोल का नियम है, वो नियम हमारे बहुत अच्छे बने हुए हैं। ट्रैफिक कंट्रोल का क्यों बाबा ने रखा है, तो बीच बीच में फिर से याद आ जाए। लेकिन होता क्या है, ट्रैफिक कंट्रोल एक कॉमन हो गया है ना, तो खड़े तो हो जाएंगे लेकिन मिट्टी फिर भी यहाँ वहां कहाँ घूम सकती है। 3 मिनट है ना, उसमें 3 मिनट में कहाँ कहाँ घूम के भी आएंगे, और बाहर से खड़े भी हो जाएंगे और चुप भी हो जाएंगे। लेकिन ये मन से बिल्कुल बस बाबा और मैं दूसरा ना, एक मिनट भी आपका अगर ये पावरफुल अनुभव रहा, तो ये पावरफुल अनुभव ऐसा है जो इसका प्रभाव जो है ना, वो आपको काफी घंटे चलेगी। जैसे देखो योग बच्ची में आप बैठते हो तो आप कहते ना, आज का दिन बड़ा अच्छा गया, तो अच्छा हुआ तो अभ्यास किया, अटेंशन दिया, इसीलिए बहुत अच्छा हुआ। तो अगर बार बार अटेंशन देते रहो रोज, तो आपका रोज अच्छा हो जाएगा। उनको बहुत अनुभव है। तो ये है दादी, अभी नाउ ब्रह्मा बाबा सोल एंड शिव बाबा सोल एंटर इनटू हर बॉडी, एंड नाउ यू कान को बहुत ध्यान से संभालना, वरना आपको सुनाई भी नहीं देगा, क्योंकि वॉइस चेंज होती है। और क्यों होती है मैं आपको एडवांस क्लास में सुनाऊंगी, but I just wanted to give you a glimpse. Now two souls are in her body. Now you see, uska face dekho, unki baatein dekho, unke shabd dekho. कोई भी पूछे परमात्मा कहाँ है तो क्या कहोगे, कि मेरे साथ है। पीछे बैठने वाले भी कहेंगे, बेसिकली आपने क्या डिफरेंस देखा, दादी की वॉइस, दादी और जब परमात्मा ने एंट्री की, व्हाट डिड यू सी डिफरेंट? उनका फेस चेंज हुआ, मैस्कुलिन लगता था, लगता था उनकी आवाज चेंज हुई, और उनके बोलने का तरीका चेंज हुआ, देखने का तरीका चेंज हुआ, टोटल चेंज। और अगर आप ऐसी कोई मुरली बाबा की पढ़ेंगे सुनेंगे ना, तो इसी को मुरली कहा जाता है। मुरली इज नथिंग बट ऐसे ही आते हैं बाबा, आते हैं फिर वो बोलते हैं, एंड दैट्स ऑल अबाउट मुरली, एंड दैट्स ऑल अबाउट रियल लाइक हार्ड कोर नॉलेज, वो जहां से स्ट्रेट आता है। तो जैसे आज की सुबह की क्लास में बाबा ने बताया था कि बच्चे तुम बेफिक्र बादशाह बन जाओ। बेफिक्र बादशाह माना क्या, तुम्हारी सारी फिक्र जो है वो मैं तुमसे कैसे लेता हूँ उसका मैं तुम्हें प्रोसेस बताता हूँ। तो वो भी बाबा सिखाते हैं कि हमें अपनी अपने अपनी फिक्रों को कैसे मेल्ट करना है, कैसे अपनी फिक्र से हमें फारिग होना है, डिटैच होना है। तो इट्स लाइक इट्स एंडलेस, क्योंकि आज 1936 से लेकर 2000 अराउंड 17 तक बाबा आते थे, अभी नहीं आते हैं। अभी दादी की बॉडी फ्रेजाइल है तो अभी बाबा नहीं आते हैं। तो फिर तब तक वो नॉलेज देते गए, और वो सारा नॉलेज जो है 1969 से लेकर अभी तक के सारे सेव है, बुक्स है उसकी,
कि भगवान ने क्या बोला है। तो जो हम लोग द्वीप में गए हैं, जो मैं लोकल ट्रेन में सुबह जो एक घंटा ट्रैवल करती थी, तो मैं वही बुक पढ़कर उसकी प्रैक्टिस करती थी। आते जाते वक्त ट्रैवलिंग टाइम में मैं ये सब सुनकर इस ज्ञान की और योग की गहराई में जाती थी। तो इस तरह से मैंने अपने आप को ये ज्ञान की क्लैरिटी में लाया है, और उसी से फिर हमारा योग बढ़ता है, उसी से हमारा मेडिटेशन बढ़ता है, क्योंकि ये सारी जो नॉलेज है उसका सोर्स जो है वो है मुरली। हम जो आपको शेयर करते हैं वो आता तो सब मुरली से ही है, जो मैं आपने सुना ब्रह्मा बाबा की वॉइस में ही सुना। बाबा ने कहा कि तुम आत्मा हो, आत्मा में संस्कार होते हैं। आपको पहले लेसन में सिखाया था कि नहीं कि आत्मा में संस्कार होते हैं। तो ये 1936, 1937, 1950 की बातें हैं जो हमने रिफाइन फॉर्म में हमें समझाते हैं, जिस प्रकार से हमारी बुद्धि समझती है। लेकिन जो हार्ड कोर रॉ मटेरियल जो होता है ना, रॉ इज मुरली।